देखते हैं फॉर एग्जांपल द सेट ऑफ नेचुरल नंबर। देखो नेचुरल नंबर का जो सेट है वो वेल डिफाइंड सेट है, उसमें ओनली नेचुरल नंबर ही आएंगे। हाँ, जैसे नेचुरल नंबर, द सेट ऑफ नेचुरल नंबर्स में क्या हो गया, 1 हो गया, 2 हो गया, 3 हो गया, 4 हो गया। तो ये जो सेट है ये वेल डिफाइंड सेट है, इसलिए हाँ ये वेल डिफाइंड सेट है, इसलिए सेट कहलाएगा। दूसरा देखते हैं अपन द सेट ऑफ day, set of day, that's of a week. ये भी वेल डिफाइंड है, द सेट ऑफ डेज ऑफ अ वीक। एक वीक में कितने दिन आते हैं, 7 ही आते हैं। हाँ, 7 से ना तो ज्यादा आते हैं ना तो कम आते हैं, तो इसलिए क्या हो गया, एक वेल डिफाइंड सेट हो गया। हाँ, तीसरा अपन कोई एग्जांपल लेके चलते हैं, द सेट ऑफ planet, set of planets of solar system। जो हमारे जो सोलर सिस्टम होते हैं, हाँ हमारे सोलर सिस्टम होते हैं, तो उसमें जितने प्लैनेट होते हैं, प्लैनेट से हमारे सोलर सिस्टम में, तो वो क्या हो जाएगा, एक सेट हो जाएगा। तो सेट की मीनिंग कैसे निकलती है, जैसे आपने बोल दिया सेट a well defined collection of object is called a set। जैसे मैंने बोल दिया था सेट ऑफ vowels। अब vowels में कौन से होते हैं, a e i o u, नहीं होंगे। अगर मैं उसमें बोल दूं आपसे b बोल दिया, हाँ कि vowels जो सेट ऑफ b है, तो b इसमें आएगा क्या, नहीं आएगा। हाँ, तो b जो है वो vowels का सेट नहीं है। सेट में से कितने एलिमेंट आते हैं, a e i o u। well defined, a well defined collection of object is called a set। ठीक है, चलिए देखते हैं आगे the some standard set। जो कुछ स्टैंडर्ड सेट होते हैं ऑफ मैथमेटिक्स में, वो आपको बताते हैं कि स्टैंडर्ड सेट को किससे डिनोट करते हैं। दस सेट ऑफ नेचुरल नंबर। नेचुरल नंबर्स का जो सेट होता है उसको हम कैपिटल एन से डिनोट करते हैं, है ना। नेचुरल नंबर जो होते हैं 1 2 3 4 5 तो नेचुरल नंबर्स का जो सेट होता है उसको हम n से डिनोट करते हैं। द सेट ऑफ होल नंबर, सेट ऑफ होल नंबर का सेट 0 1 2 3 4 5 डैश डैश डैश। तो जो होल नंबर्स का सेट होता है उसको हम w से डिनोट करते हैं। अगर आपने n लिखा आ गया तो n, जिसे सेट में n लिखा आ गया तो n से समझ जाना कि आप ये क्या है, ये नेचुरल नंबर्स का सेट है ना। w लिखा गया तो होल नंबर्स का सेट है। सेट ऑफ इंटीजर्स, इंटीजर्स का सेट होता है, उसके लिए इंटीजर्स का जो सेट होता है उसको i से डिनोट करते हैं। द सेट ऑफ रेशनल नंबर, रेशनल नंबर p अपॉन q वाले रेशनल नंबर का जो सेट होता है उसको हम किससे डिनोट करते हैं, q से डिनोट करते हैं। एंड द सेट ऑफ रियल नंबर, रियल नंबर का जो सेट होता है उसको हम r से डिनोट करते हैं ना। द सेट ऑफ पॉजिटिव इंटीजर्स, पॉजिटिव इंटीजर, देखो इंटीजर्स का सेट अपन ने क्या लिया, i लिया। जहां पॉजिटिव इंटीजर्स की बात करते हैं तो पॉजिटिव इंटीजर्स का जो सेट होता है उसको हम i प्लस से डिनोट करते हैं। पॉजिटिव इंटीजर्स का जो सेट होता है उसको i प्लस से डिनोट करते हैं। द सेट ऑफ कॉम्प्लेक्स नंबर, कॉम्प्लेक्स नंबर का जो सेट होता है उसे हम c से डिनोट, ठीक है। चलिए देखते हैं जो डिस्क्रिप्शन ऑफ सेट। जो सेट होते हैं हमारे, जो सेट होते हैं तो हमें जो सेट हमेशा कैपिटल लेटर में के फॉर्म में होते हैं, जैसे ए बी सी डी एक्स वाई जेड जो भी अपन ले लें। तो जो सेट होते हैं वो हमेशा कैसे होते हैं, कैपिटल फॉर्म में होते हैं। जो सेट होते हैं कैपिटल फॉर्म में होते हैं। उसके अंदर जो मेंबर्स होते हैं वो स्मॉल फॉर्म में होते हैं। जैसे अपन ने लिख दिया ए बी सी डी ई, जो मेंबर्स होते हैं उसे हमेशा स्मॉल फॉर्म में लिखा जाता है, और जो सेट होता है हमें उसे कैपिटल फॉर्म में लिखा जाता है। जैसे फॉर एग्जांपल अपन एक एग्जांपल लेके चलते हैं कि ए एक्स सेट है, ठीक है। उस सेट में 1 2 3 4 5 6 ये मेंबर आ रहे हैं। तो देखिए जो सेट है उसको अपन ने कैपिटल फॉर्म में लिखा, कैपिटल ए लिखा है, और ये मेंबर्स आ रहे हैं, ठीक है। अगर मैं आपसे बोलूं
कि ए एक सेट है, उसमें 1 2 3 4 5 6 मेंबर आते हैं, और मैं आपसे बोलूं कि 6 जो है वो ए सेट में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, तो अपन उसको लिखेंगे कि 6, ये ऐसा साइन बनाएंगे बिलोंग्स का, 6 बिलोंग्स टू ए। अगर 6 ए में आ रहा है तो 6 बिलोंग्स टू ए। अगर मैं बोलूं कि से 12 ए में आ रहा है क्या, जो 12 नंबर है वो सेट ए में आ रहा है क्या, तो नहीं आ रहा। देखिए ए में तो सिर्फ 6 एलिमेंट है, 1 2 3 4 5 6, 12 नहीं आ रहा है, तो इसको हम लिख देंगे 12 नॉट बिलोंग्स टू ए। अगर उस जो एलिमेंट उस सेट में आ रहा है, जो एलिमेंट है उस सेट में आ रहा है, तो बिलोंग्स टू का साइन लगाएंगे, और ये अगर नहीं आ रहा है तो नॉट बिलोंग्स टू। ठीक है, चलिए अब देखते हैं रिप्रेजेंटेशन ऑफ सेट। हम सेट का रिप्रेजेंटेशन कैसे करते हैं। सेट का रिप्रेजेंटेशन दो टाइप से किया जाता है। पहला है टेबुलर फॉर्म या रोस्टर फॉर्म, और दूसरा है सेट बिल्डर फॉर्म या रूल फॉर्म। देखिए टेबुलर फॉर्म या रोस्टर फॉर्म में हम जब सेट को लिखते हैं तो कैसे लिखते हैं, तो दो चीज पे आपको ध्यान देना है कि इसमें क्या होता है, कर्ली ब्रैकेट होता है, और जो एलिमेंट होते हैं उसको हम क्या करते हैं, कोमा से सेपरेटेड करते हैं। जैसे लेके चलते हैं एक एग्जांपल, इफ 1 3 5 7 1 3 5 7 9 1 3 5 7 9 आर एलिमेंट ऑफ सेट, कोई भी सेट ले लेते हैं, एलिमेंट ऑफ सेट ए। हाँ, हमने क्या करा, 1 3 5 1 3 5 7 9 है, ये एलिमेंट है किसी सेट के। इसको हम टेबुलर फॉर्म या रोस्टर फॉर्म में कैसे लिखेंगे, तो हम यहाँ पे लिखेंगे, सो वी राइट, ये सेट ए के एलिमेंट है, 1 3 5 7 9 आर द एलिमेंट ऑफ सेट ए, then we write, हम उसको कैसे लिख सकते हैं। देखिए ए लिखा हमने, तो उसके बाद हमने कर्ली ब्रैकेट लगाया, और उसके जो मेंबर लिख दिए अपन ने, क्या 1 3 5 7 और 9, उसको हमने कोमा से क्या कर दिया, सेपरेटेड कर दिया। तो ये हमने इस जो एलिमेंट दिए थे उसको हमने टेबुलर फॉर्म में लिख दिया। अब इसके बाद देखो दो चीज और ध्यान देना है कि जो टेबुलर फॉर्म में होता है, हम इस टेबुलर फॉर्म में जो इनका जो सीक्वेंस होता है वो आगे पीछे हो जाए, उससे हमें कोई दिक्कत नहीं। जैसे फॉर एग्जांपल हमने ABC लिख दिया, ABC एक सेट है उसमें 3 मेंबर आ रहे हैं ABC, इसको BCA भी लिख सकते हैं हम, फिर ACB भी लिख सकते हैं। तो सबसे मेन चीज ये है कि इसमें क्या होता है कि जो इसका जो सीक्वेंस होता है हम किसी भी सीक्वेंस में लिख सकते हैं टेबुलर फॉर्म को, है ना। पहली चीज ये हो गई। दूसरी चीज ये हो गई कि इसमें अगर कोई चीज रिपीट हो रही है, जैसे एक एग्जांपल लेके चलते हैं, आप मैंने लिख दिया कॉलेज, कॉलेज लिख दिया मैंने, अब मैं आपसे बोल रहा हूं कि इस कॉलेज जो वर्ड दिया है उसका आपको सेट बनाना है। तो हम इस कॉलेज का अगर सेट बनाए टेबुलर फॉर्म में लिखें, तो देखो ये क्या आएगा, C आएगा, O आएगा, L आएगा, E आएगा और G। देखिए COL रिपीट हो रहा है, तो टेबुलर फॉर्म में क्या होता है कि जो एलिमेंट होते हैं वो रिपीट नहीं होते हैं। L का L लिखा जाएगा, E 2 बार रिपीट हो रहा है तो ओनली अपन ने E लिख दिया और G लिख दिया। तो देखिए टेबुलर फॉर्म में हम सेट को रिप्रेजेंट कर सकते हैं। कैसे, इजी है। आपको सबसे पहले क्या करना है, उसको कर्ली ब्रैकेट में लिखना है, और जो एलिमेंट है उस एलिमेंट को आपको कोमा से क्या करना है, सेपरेटेड करना है। और दूसरी चीज के जो टेबुलर फॉर्म होता है उसमें जो सीक्वेंस होता है एलिमेंट का, हम किसी भी सीक्वेंस में उसको लिख सकते हैं। दूसरी चीज ये है कि उसमें जो रिपीटेड वैल्यू होती है उसको हम ओनली 1 टाइम लिखते हैं, है ना। 2 बार आ गई कोई वैल्यू आ गई तो हम उसको 2 बार नहीं लिखेंगे, उसको ओनली 1 टाइम लिखेंगे। ठीक है, देखिए अब दूसरे टाइप का रिप्रेजेंटेशन देखते हैं, सेट बिल्डर फॉर्म या रूल फॉर्म। इसमें क्या होता है इसको देखते हैं, समझते हैं।
कि इसमें जितने भी जो एलिमेंट होते हैं उन्हें एक कॉमन प्रॉपर्टी के थ्रू जोड़ दिया जाता है। जैसे मैं लेके चलता हूं, ये एक सेट है, उसमें ए ई आई ओ यू, ये इतने मेंबर आ रहे हैं। हाँ, ए ई आई ओ यू, इसको मैं सेट बिल्डर फॉर्म में लिखूंगा तो किस टाइप से लिखूंगा? मान लो वो सेट क्या हो गया? ए हो गया, तो हम इसको लिखेंगे एक्स सच दैट एक्स, इस फॉर्म को लिखेंगे एक्स सच दैट एक्स इज a vowel of alphabet। देखिए ये जो ए ई आई ओ यू है, हाँ ये एलिमेंट है, इसको हम सेट बिल्डर फॉर्म में लिखेंगे तो किस टाइप से लिखेंगे कि इसको एक सिंगल प्रॉपर्टी के थ्रू अपन इसको लिखेंगे तो क्या होगा कि एक्स सच दैट एक्स इज अ वॉवल ऑफ अल्फाबेट। जो हमारे अल्फाबेट है, इंग्लिश अल्फाबेट, वॉवल ऑफ इंग्लिश अल्फाबेट, इंग्लिश अल्फाबेट्स के ये क्या है? वॉवल्स। ठीक है, जैसे अपन एक और एग्जांपल लेके चलते हैं। जैसे लिखा a इक्वल टू क्या लिखा? 2 4 6 8 10। ये सेट दिया है, एक सेट है जिसमें एलिमेंट कितने हो गए? 2 4 6 8 दे दिए है। इसको हम सेट बिल्डर फॉर्म में लिखेंगे तो क्या लिखेंगे कि a इक्वल टू एक्स सच दैट एक्स इज a पॉजिटिव। ये कौन से पॉजिटिव है और ये क्या है? इवन नंबर है, तो इसको लिख देंगे पॉजिटिव इवन नंबर्स। ये बन गया है इसका कौन सा? सेट बिल्डर फॉर्म। समझ में आया? इसमें क्या करना है? जो दिया है बस उसको लिख देना है। जैसे यहाँ पे 1 3 5 7 9 कर दिया, और नंबर दे दिए तो अपन लिखेंगे एक्स सच दैट एक्स इज द पॉजिटिव ऑड नंबर्स।